हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर चैनल चाहत कुमार। तो आज के इस वीडियो में मैं तुम लोग को बताने वाला हूँ कि अगर तुम्हारे नॉक्स प्लेयर के अंदर साउंड नहीं आ रहा है, तुम्हारे पीसी में नॉक्स प्लेयर अगर तुम लोग ओपन करते हो देन आपको साउंड की प्रॉब्लम हो रही है तो उसको तुम लोग कैसे ठीक कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, तो आज का पूरा वीडियो यही होने वाला है, तो वीडियो को एंड तक देखना। उससे पहले हमारे चैनल चाहत कुमार को सब्सक्राइब कर लो ऐसे ही लेटेस्ट ट्रेंडिंग टेक्नोलॉजी बेस्ड वीडियो पाने के लिए। तो चलो वीडियो शुरू करते हैं। तो बहुत सारे पीसीज में ये फाइंड करा गया, बहुत सारे लैपटॉप्स में या फिर बहुत सारे लोग ये प्रॉब्लम फेस करते हैं कि तुम्हारा जो नॉक्स प्लेयर है, जो नॉक्स प्लेयर होता है आपके पीसी में, वो ठीक से परफॉर्म नहीं कर पाता है। ठीक है ना, ये जो नॉक्स प्लेयर है वो ठीक से परफॉर्म नहीं कर पाता है आपके पीसी में। तो क्या परफॉर्मेंस की तो वीडियो आप लोग यूट्यूब पे देख लेते हो, लेकिन बहुत सारे लोग को ये प्रॉब्लम होता है साउंड नहीं आती इसमें। ठीक है ना, तो साउंड का जो प्रॉब्लम है वो पूरी तरीके से इस वीडियो में मैं फिक्स कर दूंगा, ये गारंटी मैं तुमको देता हूँ। तो सोनोक्स प्लेयर को आपको प्रॉपर्टीज़ की मतलब अगर इसकी साउंड की प्रॉब्लम आपको ठीक करनी है, आपको अपने माउस से सबसे पहले राइट क्लिक करना होगा। देन जब आप लोग राइट क्लिक कर दोगे देन आप लोग को यहाँ पे सबसे लास्ट में एक प्रॉपर्टीज़ की ऑप्शन दिख रहे होगे, आप लोग को प्रॉपर्टीज़ के एक ऑप्शन पे आप लोग क्लिक कर देना है। देन यहाँ पे कुछ शॉर्टकट्स वगैरह आएंगे, तो आप लोग को इस पर नहीं क्लिक करना है, यहाँ पे इसके कॉम्प्लेबिलिटी पे आपको सिलेक्ट करना है। देन यहाँ पे आप लोग क्या करना है, रन दिस प्रोग्राम फॉर कंप्यूटर, इसको आप लोग को इनेबल कर देना है। एंड देन विंडोज़ अगर आपका 10 है तो 8 रखिए, विंडोज़ आपका 7 है तो 7 रखिए, आपके विंडोज़ पे निर्भर करता है। ठीक है, तो मेरा विंडोज़ 8 नहीं है, मेरा विंडोज़ 10 है, तो विंडो 10 का यहाँ पे ऑप्शन नहीं है तो हम लोग विंडो 8 ही रखेंगे। एंड देन यहाँ पे एक ऑप्शन आता है रन दिस प्रोग्राम एज एन एडमिनिस्ट्रेटिव, इसको आप लोग कर देना है इनेबल। ठीक है, तब भी साउंड आएगा, दैट इज़ द मेन कॉल। देन आप लोग को यहाँ पे अप्लाई पे क्लिक कर देना है, आप लोग को ओके पे नहीं क्लिक करना है, सबसे पहले अप्लाई पे क्लिक करके देन आप लोग को ओके पे क्लिक कर देना है। देन जो आपका नॉक्स प्लेयर होगा उसकी साउंड एकदम अच्छी तरीके से आएगी, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। कोई भी प्रॉब्लम होता है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट कर सकते हो। ठीक है, तो जो मैंने अभी आपको प्रोसेस बताया वो प्रोसेस एकदम से आप लोग मान लीजिए, उस प्रोसेस के बिना आप लोग कुछ नहीं कर पाओगे दोस्तों, ये रियलिटी है। ठीक है, तो चलो शुरू करते हैं, बाय।